हेलो हेलो एवरीवन, वेलकम माय यूट्यूब चैनल अंजू शर्मा। तो आज बनाने वाले हैं हम गुड़ और तिल की बर्फ़ी, जो खाने के साथ साथ सेहत में भी बहुत फ़ायदेमंद है। अगर कोई भी इन्हें एक हफ्ते लगातार खा लेगा तो उसके सर्दी जुकाम एकदम छूमंतर हो जाएंगे। तो चलिए चलते हैं और इन्हें बनाना हम शुरू करते हैं। हमने लिया है ये आधा किलो गुड़ और हम अब इसे कट कर लेंगे चाकू से। इसे छोटे छोटे हम पीसों में काट लेंगे ताकि अब हम जब इसे बनाएं तो ये जल्दी से बनकर तैयार हो जाए। यह बर्फ़ी खाने में बहुत ही टेस्टी है और सबके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। सर्दियों का मौसम है और इस मौसम में ना सबको सर्दी जुकाम खांसी बहुत परेशानी होती है, तो उसके लिए तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस तरीके से हमने सारा इसे कट कर लिया है छोटे छोटे टुकड़ों में। यहाँ पर लिया है हमने ये गुड़ और एक कटोरी तिल और ये लिए अखरोट चार पांच और थोड़ी सी ले लिए हमने ये मूंगफली। अब हम यहाँ लेते हैं कढ़ाई और कढ़ाई को थोड़ा गर्म होने के बाद अब हम इसमें डालते हैं तिल और इन्हें हम अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। बस हमें थोड़े से ही करने हैं ताकि इनका जितना भी कच्चापन है सब निकल जाए। 1-2 मिनट के लिए ही हमें इस तरह से भून लेने हैं ये अच्छे से। ये हमारे बुनकर हो गए हैं तैयार। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अब यहाँ डालते हैं हम 1 चम्मच घी और इसको हम मेल्ट होने देते हैं। अब हम इसमें थोड़े अखरोट डाल लेते हैं और इन्हें हम भून लेते हैं। मूंगफली को हमने पहले ही भून के रख लिया है और इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे गुड़ और हमें इसे चलाते रहना है जब तक ये पूरी तरीके से अच्छे से मेल्ट ना हो जाए, घुल ना जाए। गैस का फ्लेम रखेंगे मीडियम और इस तरीके से हमें ये चलाते रहना है। अगर आप इस तरीके से बर्फ़ी बनाएंगे तो यकीनन आपको बहुत ही पसंद आएगी। ये गुड़ हमारा अच्छे से इस तरीके से घुल गया है। तो अब हम इसमें डालते हैं तिल और अखरोट और मूंगफली और अच्छे से हम मिला लेते हैं। सबको मिला करके गैस कर देते हैं हम अब बंद से। हमें ये ज़्यादा पकानी नहीं है, नहीं तो ये एकदम टाइट हो जाएगी। यहाँ पे लेते हैं हम एक थाली। अब हम इसमें घी लगा लेते हैं। आप कुछ भी ले सकते हैं। अच्छे से चारों तरफ से हम इसमें घी लगा लेंगे। अब हम इसमें से निकाल लेंगे।
और इस तरीके से हम फैला देंगे इसको। आप इन्हें पतली या अपने अनुसार मोटी जितनी भी रखनी चाहिए रख सकते हैं। मैंने थोड़ी ये अब हम इसे कम से कम 30-35 मिनट के लिए इस तरीके से इसे सेट होने के लिए छोड़ देंगे और हम इसे अब कट कर लेंगे अपने अनुसार। जैसे भी आपको कट करनी है उसके अनुसार आप निशान लगा लें उसमें। हमने ये चाकू की सहायता से इसमें निशान लगा लिए हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे आराम से। इस तरीके से हम सारी बर्फी को निकाल लेंगे और ये बनकर हो गई है हमारी गुड़ और तिल की एकदम बढ़िया सी बर्फी, जो बहुत ही सॉफ्ट है और बहुत ही अच्छी है टेस्ट में। तो इसको एक बार ज़रूर बना कर देखें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।